अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको आयरन गैस के बारे में बताऊंगा कि आयरन गैस का इस्तेमाल किस तरह किया जाता है और आयरन गैस कौन सी ख़रीदनी चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आयरन गैस के बॉक्स की। तो फ्रेंड्स, ये देखें, ये आयरन गैस का बॉक्स है जो कि देखने में बहुत ही प्यारा और खूबसूरत बना हुआ है। और ये हमज़ा गैस आयरन कंपनी है और केएम ट्रेडर्स एंड ये तरीका इस्तेमाल लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, आयरन गैस का इस्तेमाल पाकिस्तान में इसलिए ज़्यादा किया जाता है कि गर्मियों में लोड शेडिंग आम हो जाती है, जिसकी वजह से बिजली वाली आयरन को चलाने में दिक्कत पेश आती है। तो उसके ऑपोजिट फिर आयरन गैस आयरन का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। तो ये मॉडल इसका HPI 5138 है। तो अब बात कर लेते हैं आयरन की। तो फ्रेंड्स, ये देखें आयरन, ये देखने में बहुत ही खूबसूरत और कमाल की लग रही है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके ऊपर वाले हिस्से की, इसके हैंडल की। तो हैंडल इसका लकड़ी का बना होता है और ये 7 एंगल 2 लगे हैं, ये इसमें स्क्रू लगे हुए हैं, ये हैंडल के हैं। तो हैंडल को बॉडी के साथ अटैच किया गया है। तो ये भी ऊपर लोगो लगा हुआ है, हमज़ा सुई गैस आयरन। तो ये नीचे इसका ये स्टैंड है जिसके ऊपर इसको खड़ा किया जाता है, ये इसके नीचे बेस है। तो ये इसकी स्पीड होती है फ्रेंड्स, ये साइड पे जो लगी हुई है ना, इससे इसको स्लो किया जाता है, फास्ट किया जाता है। और ये वाला बर्नर जौन सा लगा हुआ है, इस चीज़ पर गैस वाले पाइप को लगाया जाता है, जिससे गैस अंदर जाती है और आयरन चल जाती है। तो अब बात कर लेते हैं इस चीज़ की। ये शटर लगा हुआ है, इधर से आयरन को ऑन किया जाता है गैस के साथ। जब इधर से हम गैस को ऑन करते हैं तो माचिस की तीली के साथ इसके अंदर से इसको ऑन किया जाता है। तो बॉडी भी इसकी मेटल की बनी हुई है, बहुत ही प्यारी मेटल पेंटेड मेटल है। तो अब बात कर लें सबसे नीचे वाले हिस्से की, बेस की इसकी। तो बेस इसकी लोहे की होती है जो कि देखने में बहुत ही कमाल की लग रही है। तो लोहे की बेस का मकसद ये होता है कि इसको लोहे की बेस की वजह से इसका वेट ज़्यादा हो जाता है और इसका इस्तेमाल बआसानी आप कर सकते हैं। तो मार्केट में इसकी कीमत आपको 1000 में मिल जाएगी बआसानी किसी भी इलेक्ट्रिक शॉप से, क्रॉकरी शॉप से। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।